सुबह उठते साथ मैंने की घर की साफ़ सफाई करने के बाद मैंने अपने पेड़ों में पानी डाली। और आज आ रहे थे मेरे मीशो से कुछ पार्सल्स। उसको ओपन करने के बाद मैंने देखी कि इसका कपड़ा और उसकी क्वालिटी इतनी गंदी थी कि मैंने फ़ौरन उसको रिटर्न पे डाल दिया। फिर शाम को हम गए फर्नीचर की शॉप में जहाँ से हमें लेना था अपने घर के लिए टेबल। वहाँ से आने के बाद मैंने सबके लिए घर में बनाई चिकन पुलाव। और जब मैं ये बना रही थी इसकी खुशबू पूरे घर में इतनी ज़्यादा फैल रही थी और बहुत टेस्टी बना था ये। अगर इसकी आपको रेसिपी चाहिए तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा। ऐसे ही मिनी ब्लॉग्स के लिए मुझे सब्सक्राइब ज़रूर करिए। जज़ाकल्लाह।